अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? ये देखें माशाल्लाह, इन सब पेयर्स को मैंने गंदम डाली है बॉयल करके। तो सारे माशाल्लाह कैसे खाने में मसरूफ़ हुए हैं। ये अंदर वाला पेयर है, ये कॉक ऑस्ट्रेलियन का बाहर है, एक मैंने रखा हुआ है सेपरेट। इनके साथ एक कॉकटेल का बच्चा जो सेल्फ हो गया हुआ है वो छोड़ा हुआ है। सारे माशाल्लाह खाने में मसरूफ़ हैं। इधर से ये भी उधर हुआ है। ये माशाल्लाह ये भी खा रहा है। इनके बच्चे भी आपको दिखाता हूँ, कॉमन वाइट के। ये माशाल्लाह इनके बच्चे हैं। ये हैं तकरीबन जनाब आज 9 हो गई है। ये तकरीबन 9 से 7 दिन के बच्चे हैं। 2 बच्चे निकले थे 1 मार्च को, एक बच्चा निकला 3 मार्च को। बाकी इसके एग्स जो हैं वो काफ़ी ख़राब हो गए, मेरे से कुछ हाथ लगाते उठाते रखते टूट गए। ये जो 3 बच्चे हैं ये बड़े लकीली बच्चे हैं कि ये माशाल्लाह एग से बाहर आ गए। ये देखें, फीड तो करवाया हुआ है इनको, पेरेंट्स ने इनको फीड तो करवाया हुआ है। बाकी गंदम फीड करवाने का जो फ़ायदा है ना, वो सबसे अच्छा है। ये देखें, गंदम बॉयल करके डाली हुई है। ये फीमेल ये तो खा रही है। उन्होंने माशाल्लाह काफ़ी खा लिया। इनके दरअसल बच्चे निकले हुए हैं। एक अंदर है। इनके बच्चे भी दिखाते हैं जी। बच्चे माशाल्लाह इनके बड़े हो गए हैं। वो बच्चे लगे हुए इधर से, वो इनके बच्चे। चलें जी, ये सिर्फ गंदम डालने की वीडियो आपको दिखाई है। अल्लाह हाफ़िज़। ये जनाब अभी तक रिंग नेक बाहर नहीं आए हैं। नहीं जी, वो आराम फरमा रहे हैं, अभी नहीं आएंगे। जब हम यहाँ से निकल जाएंगे तो फिर वो बाहर निकलेंगे अपने बॉक्स से। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।